बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक के फजल और करम से मैं भी खैरियत से हूँ। आज हम आपको लेके आए हैं बाज़ार में चिकन का बोनलेस कैसे बनाते हैं। बहुत ही इजी तरीका है। तकरीबन 2 से 3 मिनट में ये आपको भाई साहब जो है ना, देखें कितने तेज़ी से हाथ चला रहे हैं। 2 से 3 मिनट में ही आपको चिकन का बोनलेस बना के देंगे। बहुत ईजी और आसान तरीका है। आप खुद भी घर में भी आप बना सकते हैं। तो जो बहन भाई मेरे चैनल पे नहीं है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर लाजमी करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचे और इसी तरह आपको इन्फॉर्मेशन हो। नहीं भाई, ये सीधा साधा बच्चा है, इसके नेट पे नहीं छोड़ना है यार। नहीं भाई, ये बहुत आगे साफ है माशाल्लाह, बहुत अच्छे आपके साथ बच्चे हैं हमारे। अजी जी बटन बोलना, पहले से दूसरा ला, नीचे में पहले से दूसरा नंबर पर। थैंक यू। क्या हाल है? भाई